दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं लॉर्ड गणेशा। तो आप सीखना चाहते हैं कि क्ले से कैसे लॉर्ड गणेशा बने तो वीडियो को अंत तक देखें। मेरा नाम है राहुल और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी गेम्स अनबॉक्सिंग। तो उसके लिए हमने एक डो ले लिया है। डो को हमने गोल शेप में कर लिया। उसके बाद थोड़ा सा हम प्रेस कर देंगे और पेट की जो शेप है वो हम इससे बनाएंगे। तो आप देख रहे होंगे हमने सामने भी एक गणेश जी बनाए हुए हैं। तो हमने जो धड़ वाला हिस्सा है वो हमने बना लिया। अब हम बनाएंगे मुंह। तो मुंह बनाने के लिए हमने इसके ऊपर हम कुछ इस तरीके से को हम रखेंगे। अब बनाएंगे हम इनके पैर। तो पैर बनाने के लिए हम यहाँ पे इस तरीके से कुछ अब बनाने हैं हमको इनके हाथ। तो हाथ बनाने के लिए पीस निकाल लिया। पीस निकालने के बाद मैं उसको आगे से प्रेस कर दिया। अब हम इनके बनाने वाले हैं कान। अब हम बनाएंगे आंखें। तो आंखों के लिए हमने ब्लैक कलर का एक डो ले लिया है। ब्लैक कलर के डो से तो सूंड बनाने के लिए हम थोड़ा सा डो ले लेते हैं इस कलर का। उसको हम रब कर लेंगे और बाकी ये जो वाइट है इसको हटा देते हैं। तो हमने सूंड बना ली है। सूंड बनाने के बाद अब हम सूंड को लगाएंगे। कलर का डो ले लिया। हाथ बनाएंगे। एक दांत तो पूरा और एक दांत आधा। तो धीरे धीरे हमारे गणेश जी बनने लगे हैं। तो गणेश जी का मुकुट बनाने के लिए हम एक डो ले लेते हैं। तो दोस्तों हमने पूरा मुकुट तैयार कर लिया है। पूरा मुकुट तैयार करने के बाद हम इसको अब लगा देंगे। हम पीले कलर का एक डो लेंगे। अब इनका तिलक बना लिया है हमने। दोस्तों यदि आपको वीडियो अगर पसंद आ रहा हो तो आप इसको लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरीके की वीडियोस देखते रहने के लिए। अब हम इनका एक लाल टीका लगाएंगे इसके ऊपर। भी खिला देते हैं। तो मोदक खिलाने के लिए हम एक पीले कलर का एक लड्डू बना लेते हैं और कुछ लड्डू हम इनके आसपास भी रख देंगे। अब पहनाते हैं हम इनको माला। तो माला पहनाने के लिए हम इसकी एक माला बना लेंगे। दोस्तों अब हम गणेश जी का आसन बनाते हैं और उसको हम प्रेस कर लेंगे। उसके बाद हम गणेश जी महाराज को हमारे इस पे विराजमान कर देंगे। तो दोस्तों कैसे लगे आपको हमारे गणेश जी, आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। यदि आपको आते हैं गणेश जी महाराज पसंद तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब